हे गाइस, वेलकम टू दिस वीडियो। सो इन टूडेज वीडियो आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं जेब्रोनिक्स जेब ट्रांसफॉर्मर यूएसबी गेमिंग कीबोर्ड। तो इस कीबोर्ड का प्राइस है अप्रोक्स 999 रुपीज़ में मैंने इसे ऑर्डर किया था। तो चलिए अब इसे देख लेते हैं। ये रहा कीबोर्ड, जो कि ऊपर की इसकी मेटल की बॉडी है, एलुमिनियम बॉडी है, और ये फुल साइड कीबोर्ड है 104 की लेआउट के साथ, और ये जेब्रोनिक्स ब्रांड की तरफ से आता है। तो इसके नीचे में दो एलिवेटेड क्लिप्स दिए गए हैं। ये छोटा वाला एलिवेटेड क्लिप्स जिसके नीचे रबड़ की ग्रिप है, और ये बड़ा वाला एलिवेटेड क्लिप्स, और ये इसमें 4 और रबड़ का पैड दिया गया है जो कि बेटर ग्रिप के लिए है। तो कीबोर्ड तो काफ़ी रोबस्ट जैसा स्टडी सा लुक है, काफ़ी हेवी कीबोर्ड, ज़्यादा हेवी तो नहीं है लेकिन तब भी नॉर्मल कीबोर्ड से ज़्यादा हेवी है। और ये यूएसबी गोल्ड प्लेटेड वायर दिया गया है, तो कनेक्टिविटी की कोई इशू आपको होगी नहीं। और ये ब्रेडेड वायर है तो स्ट्रॉन्ग भी काफ़ी है। चलिए अभी इसे RGB देख लेते हैं। ये रहा RGB टेस्ट इसका, ये थोड़ा डार्क में देख लीजिए। तो इसमें की में कोई भी लाइट नहीं जलती है, लाइट की के नीचे दिया गया है उसमें जल रही है। टाइपिंग एक्सपीरियंस तो नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड जैसा ही है। ये फंक्शन प्लस लाइटिंग की दिया गया है, उसको दबाने से ज़्यादा कुछ तो हो नहीं रहा है, बस लाइटिंग की ब्राइटनेस थोड़ा कम ज़्यादा हो रही है, और कुछ तो ज़्यादा इसमें फंक्शन दिया नहीं है। और ये फंक्शन ऊपर में पूरा F2 F1 टू F12 कीज तक आपकी फंक्शन की के साथ प्रेस करने पे ये रहा म्यूज़िक बटन, वॉल्यूम अप डाउन बटन, और यहाँ 4 F5 से F8 तक है प्लेबैक बटन्स, और बाकी आ गया F9 ईमेल, F11 है लॉक बटन। ऐसे ही पूरा फंक्शन बटन्स दिया गया है जो कि फंक्शन की के साथ वर्क करती है। और फंक्शन प्लस विंडोज़ दबाने से विंडोज़ की लॉक हो जाता है, जो कि गेमिंग के वक्त आप यूज़ कर सकते हैं। और यह नमपैड है, नम लॉक, कैप्स लॉक। चलिए टाइपिंग कुछ देख लेते हैं करके। काफ़ी नॉर्मल सा कीबोर्ड लग रहा है, बस इसमें बस RGB दिया गया है और थोड़ा सा बॉडी थोड़ा अच्छा दिया गया है। ये देख लीजिए कुछ फोटोज़ है। RGB के लिए मुझे ज़्यादा कुछ पसंद आया नहीं, क्योंकि इसके बटन में लाइटें जल नहीं रही हैं, तो रात में टाइपिंग में कुछ ज़्यादा हेल्प हो नहीं रहा इस लाइट से। मेरा क्लोज लुक देख लीजिए। एज ऊपर की एल्युमिनियम बॉडी होने के कारण से कीबोर्ड थोड़ा सा मजबूत ज़रूर है। तो थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक दिस कंटेंट प्लीज़ लीव अ लाइक बटन, एंड ऑल्सो if you are new to this channel, please subscribe this channel for further videos. So thanks for watching, see you in next video.